सो गाइस आज की हमारी जर्नी स्टार्ट हो रही है चेन्नई के सेंट्रल रेलवे स्टेशन से। तो हम लोग जा रहे हैं अपने ट्रेन की तरफ और हमारी ट्रेन कौन सी है, कैसा क्या है, सब कुछ आप लोगों को बताएंगे। ब्लॉग पे बने रहिए। ये हमारा यहाँ पे ट्रेन का टेबल दिख रहा है कि कौन से प्लेटफॉर्म में आने वाले। वैसे आप लोग गेस करो हम कौन से ट्रेन में जाने वाले। और वैसे भी अगर आप लोग गेस नहीं भी करते हो तो थोड़ी देर पता चल ही जाएगा कि हम लोग कौन से ट्रेन में आज की जर्नी हमारी होने वाली है। तो चलिए जर्नी को स्टार्ट करते हैं। कुछ दिन पहले ये न्यू मतलब वंदे भारत आई है तो हमारा ये कवर नहीं हुआ था। चलिए अंदर चलते, अंदर जाके बाकी का इन्फॉर्मेशन देते हैं। और एक बात मैं आप लोगों को बता दूँ कि हमारा मतलब सेकंड ऑरेंज वंदे भारत हम लोग ट्रैवल करने वाले हैं। इससे पहले हम लोगों ने कासरगोड करा था। तो चलिए अंदर जाते हैं, अंदर जाके आप लोगों को दिखाते हैं। तो आज का हमारा जो जर्नी होने वाला है चेयर कार में होने वाला है, देख सकते हो। तो जैसे आप लोगों को बता दें कि आज हमारा सेकंड टाइम ऑरेंज कलर के वंदे भारत हमारा ट्रैवल होने जा रहा है। इससे पहले हम लोगों ने कासरगोड का करा था, जब इसका इनॉर्मल जर्नी हुआ था। कासरगोड टू समथिंग कहीं का था, मैं जगह एक्चुअली भूल गई। तो आज हमारा जो जर्नी होने वाला है चेन्नई से बेंगलुरु तक के लिए। बाकी वंदे भारत की डिटेल की मैं बात ही क्या करूँ, एज यूजुअल सब कुछ सेम ही रहता है। सिर्फ हमारा जो जर्नी है चेयर कार में हो रहा है। तो एज यूजुअल जैसा रहता है वो तो नॉर्मल रहता है, मैं फिर भी आप लोगों को दिखा दूँगी। लेकिन एक चीज़ देख सकते हो, ट्रेन पूरा फुल है, पूरा का पूरा फुल है। और हमें जो सीट मिला था ना, मतलब हमारा जो टिकट था वेटिंग पे था। और वेटिंग में कैसा जो रहता है, आपको जो सीट मिलता है उसमें आपको एडजस्ट करके जाना पड़ता है। तो एक सीट तो हमारे मिडिल में है और एक सीट यहाँ पे था। तो मोहित बोल रहा था कि आगे से बात कर लेंगे, जैसा जो होगा साथ में बैठ के ट्रैवल कर लेंगे, अलग अलग अच्छा ही लगता है ना। बाकी लेग रेस्ट की हम बात करें तो देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा लेग स्पेस है। और बाकी ये पॉकेट मैगज़ीन और यहाँ पे न्यूज़पेपर पहले से ही रखा हुआ है। और ये ट्रे टेबल एज यूजुअल जैसा वंदे भारत में होता है, लेकिन ट्रे टेबल मुझे एग्जीक्यूटिव क्लास से ज़्यादा चेयर कार का बढ़िया लगता है क्योंकि ये काफ़ी स्पेस रहता है ना, इसलिए। चलिए इसको बंद करते हैं। बाकी न्यूज़पेपर आपको 2 लैंग्वेज में मिल जाएगा। बाकी जो चीज़ें दिखाने की बात है वो खाना है। तो खाना इनका कैसा प्रोवाइड करते हैं और कैसा लगता है खाना, खाने के बारे में आप लोगों को बता देंगे। और हमारा जो ट्रेन का डिपार्चर टाइम 5 बजे का है, तो देखते हैं अपने टाइम से निकलती है कि नहीं। वैसे 5 तो बज ही गया है, 4 मिनट बचा हुआ है, तो देखते हैं। और मोहित गया है बाहर में शूट करने के लिए। और पता नहीं विंडो पे तो आज हम लोग बैठे नहीं हैं। पता नहीं जितना हो पाएगा आप लोगों को दिखाएंगे नज़ारे, अगर कुछ अच्छा दिखा तो। वरना खाने का रिव्यू वगैरह भी बता देंगे आप लोगों को, इस ट्रेन का खाना कैसा मिलता है चेयर का। देख सकते हो नीचे चार्जिंग सॉकेट भी इनका दिया हुआ है, जो कि रहता ही है USB से भी और चार्ज से भी। और टिकट प्राइस की मैं बात करूँ तो हम लोगों ने 1600 रुपये करके पर हेड हम लोगों ने पे करा है। तो ठीक 5 बजे हमारी ट्रेन निकल चुकी है चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन से। ट्रेन निकलने के बाद हमें सबसे पहले प्रोवाइड हो चुका है वाटर बोतल। और वाटर बोतल का साइज़ देख सकते हो, अभी छोटे छोटे ही वाटर बोतल प्रोवाइड किए जा रहे हैं। इससे पहले भी हम लोगों ने ट्रैवल कर तो छोटा ही वाटर बोतल मिला था। हो सकता है छोटे ट्रैवल के लिए छोटा वाटर बोतल। लगभग 5 बजे अपने ट्रेन का डिपार्चर टाइम था और 9:30 बजे तक हम लोग पहुँच जाएंगे, तो उस हिसाब से छोटा वाटर बोतल चलेगा। अगर आपको लग रहा है कि वाटर का नीड ज़्यादा है तो आप ख़रीद कर भी पी सकते हो। वैसे अगर मैं इसके स्टॉप की बात करूँ ना, तो चेन्नई सेंट्रल से निकलते सबसे पहला स्टॉप है काटपाडी जंक्शन, जो कि 6:30 बजे आएगा। लगभग 9 बजे के आसपास आएगा कृष्णराजपुरम और 9:30 बजे हम लोग पहुंच जाएंगे SMVT बेंगलुरु। तो गाइस ट्रेन तो अपनी रफ्तार में चली जा रही है। और ट्रेन की मैं स्पीड की बात करूँ 130 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है। और यहाँ हमें इवनिंग स्नैक्स प्रोवाइड हो चुका है, आपको बताते हैं क्या क्या है यहाँ पे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे सोया स्टिक्स दिया गया है, इसके साथ ये मेरी फेवरेट प्रीमिक्स चाय, कार्डेमम चाय मैंने इलायची वाली। और यहाँ पे ये चिक्की बीका जी का। और इसमें क्या है, इसमें समोसा है जो कि बहुत ज़्यादा ऑयली लग रहा है, बट एक बार टेस्ट करके बता देंगे। और साथ ही ये ट्रॉपिकाना एक एप्पल जूस और ये केचप।
सब और कुछ नहीं, सबसे मुझे इम्पोर्टेंट ये चीज़ मिल गया ना, बस मेरा हो गया, क्योंकि मुझे इसका ज़रूरत ज़्यादा था, क्योंकि इवनिंग हो चुका है ना, तो इवनिंग टी मुझे चाहिए ही होता है। तो बस ओवरऑल हमारा इवनिंग स्नैक्स ये मिला है हमें। तो चलिए इंजॉय करते हैं, उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं। सो गाइस, मैंने इसमें से कुछ तो अभी इंस्टेंट ट्राई तो नहीं कर सकते ना, तो ये समोसा उन्होंने प्रोवाइड करा था ना, ये मैंने ट्राई करा। सच्ची बता रहे, काफ़ी अच्छा लगा मुझे खाने में, और सबसे बड़ी बात स्पाइसी नहीं लगा मुझे। कैमरे के लिए एक बार और खा लेते हैं। वाह, मज़ा आ गया। समोसे के बाद बस एक ही चीज़ ट्राई करेंगे। ट्राई क्या, नीड है, इसको खाएंगे जिंजर। तो अभी चाय, हमारा गर्म पानी जब प्रोवाइड हो जाएगा तब इसको चाय बनाएंगे, तब चाय पियेंगे। बाकी समोसा भी इंजॉय करता हूँ। तो स्नैक्स में सिर्फ समोसा ही खाने लायक था, मतलब खाने लायक है। ये सारी चीज़ें बैग के अंदर जाएंगे, कितना सारा चीज़ तो अभी खा नहीं सकते ना, और ऊपर से जूस, उसके बाद चाय, तो ये तो थोड़ा अनहेल्दी हो जाएगा। तो मैंने अपना चाय ये रेडी कर लिया, साथ में मोहित का भी रेडी कर दिया मैंने। बस गर्म पानी ऐड करके मिक्स ही करना था। और ये इधर गाना सुन रहे हैं। तो चलिए चाय पीते हैं। और बाकी नज़ारे की मैं बात करूँ तो बस ऐसा ही कुछ नज़ारा दिख रहा है। फ़िलहाल अभी अपने चाय पे कंसंट्रेट करते हैं। वैसे हमारा फर्स्ट हो डाल चुका है काठपाड़ी जंक्शन, और यहाँ पे हमारी ट्रेन 6 मिनट लेट पहुँची है। वैसे हमारी ट्रेन नो डिले चल रही थी, लेकिन टाइम से पहले थोड़ी पहुँच गई थी। ऐसे यहाँ पे टाइम पहुँचाने का टाइम इनका 6:23 पे था। 6:20 में कहीं आउटर पे रुकी हुई थी, तो रुकने की वजह से 6 मिनट यहाँ लेट पहुँची। खैर कोई नहीं। और वैसे बाहर पूरा डार्क होके रखा है, और लाइट का रिफ्लेक्शन ज़्यादा पड़ रहा है, तो आप लोगों को मैं बाहर का ज़्यादा कुछ दिखा नहीं पाऊँगी ज़्यादा। वैसे इसका स्टॉपेज भी नहीं, इसके बाद कृष्णापुरम आएगा, उसके बाद हमारा SMBT बेंगलुरु। तो बस डिनर आएगा, तो डिनर भी आप लोगों को दिखा देंगे। बाकी इसी तरह अपनी जर्नी को एंजॉय करते हैं। और वैसे काठपाड़ी जंक्शन में बस 2 मिनट का ही हॉल्ट था, तो 2 मिनट के बाद अपनी ट्रेन निकल चुकी है। लेकिन बाहर कुछ दिखेगा नहीं, क्योंकि बाहर पर डार्क होकर रखा है, लाइट का रिफ्लेक्शन ही आ रहा है। तो डायरेक्ट आप लोगों से मिलते हैं कृष्णापुरम में, या फिर डिनर के टाइम। बाहर तो पूरा वैसे डार्क होकर रखा है। और टाइम की बात करें तो देख सकते हो अभी टाइम हो रहा है 7:26, और हमें सर्व हो चुका है डिनर। तो हमेशा की तरह हम लोग एक वेज और एक नॉन वेज सिलेक्ट करते हैं। तो मैंने ले लिया नॉन वेज का, और मोहित ने ले लिया वेज का। तो नॉन वेज और वेज में बस वो पनीर और चिकन का ही डिफरेंस रहता है। तो चलिए पहले इसको खोलते हैं, खोलने के बाद आप लोग को दिखाते हैं कि इनका खाना कैसा है और क्या है। तो ये सब अनरैप करने से पहले हम लोग अपने सैनिटाइज़र अपने साथ रखते हैं, क्योंकि यहाँ पे सैनिटाइज़र मिला नहीं है। तो चलिए फटाफट सैनिटाइज़ कर लेते हैं अपने हाथ को। चलिए अब फटाफट अनरैप करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो ऐसे देख सकते हो मैंने खाना अनरैप कर लिया है। इसमें राइस है, मतलब जीरा राइस, ये सूखी सब्जी, कुछ मिक्स वेज का सूखी सब्जी, और ये मैंने नॉन वेज लिया तो मेरा ये चिकन देखने से बहुत ज़्यादा ही मसालेदार लग रहा है, बट ट्राई करके आप लोग को बता देंगे। और ये दाल है, दाल भी काफ़ी थिक है, बट ट्राई कर लेंगे। वैसे तो हमें ट्रेन का दाल पसंद नहीं आता है, बट फिर भी ट्राई कर लेंगे, थोड़ा देखने से बढ़िया लग रहा है। और साथ में पराठा और ये कर्ड। वैसे मोहित ने अपना वेज खाना ट्राई किया, उससे पूछते हैं खाना का टेस्ट कैसा है। वैसे मैं सिर्फ चिकन का टेस्ट बता दूँगी, बाकी का भी उससे ले लेते हैं। कैसा लगा? ये जो पराठा और मिक्स वेज की सब्ज़ी है ना, यही अच्छा लग रहा है, बाकी सब फीका सा। पनीर भी नहीं अच्छा, पनीर भी फ्रेश नहीं है। वैसे हम लोग को जब इवनिंग में स्नैक्स मिला था तो थोड़ा ज़्यादा हमें उम्मीद थी कि खाना अच्छा होगा, बट कोई बात नहीं, होते रहते हैं। तो चलिए मैं चिकन आपको खा के बता देती हूँ चिकन कैसा है इनका। वैसे मैंने अभी इनका चिकन ट्राई किया, चिकन इतना स्पाइसी, इतना मसालेदार है ना, मुझसे खाया ही नहीं गया। और बाकी चीज़ों का रिव्यू तो मोहित ने कर ही दिया था। मैंने दाल भी ट्राई करा इनका, दाल भी मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। बाकी चिकन जैसे दिखने से लग रहा है ना, वैसा ही है। और पता नहीं अब क्या किया जाएगा, खाते हैं धीरे धीरे, भूख लगा है तो थोड़ा बहुत खा लेते हैं। चलिए खाने के बाद मिलते हैं।
तो डिनर वगैरह करने के बाद हमें मिल चुका है ये अमूल का वनीला फ्लेवर आइसक्रीम, देख सकते हो। वैसे हम लोगों ने एक ही आइसक्रीम लिया है क्योंकि मैं नहीं खा रही, मेरे गले में खराश है, तो ये ट्राई करेगा। वैसे मैं अभी आ गई हूँ इनका वॉशरूम दिखाने के लिए। वैसे तो कुछ नया है नहीं, तो सोचे अगर ट्रैवल करें तो दिखा देते हैं आप लोगों को। तो यहाँ पे देख सकते हो इंडियन स्टाइल और यहाँ वेस्टर्न स्टाइल। चलिए वॉशरूम दिखा देते हैं। तो अभी आ गए इनके वॉशरूम में, देख सकते हैं एज यूजुअल मिरर थोड़ा साफ़ नहीं है, थोड़ा पानी के छींटे पड़े हुए हैं। वैसे नीट एंड क्लीन रहना चाहिए। और बेसिन तो थोड़ा बड़ा किया हुआ है, जब से हम लोगों ने इससे पहले वंदे भारत हम लोग ट्रैवल करा था तो बेसिन बड़ा ही किया हुआ था, इसमें भी बड़ा किया हुआ है। यहाँ पे सोप, हैंड ड्रायर, बाकी काम करता है, सही है, नीट एंड क्लीन है। अभी थोड़ा गीला होके रखा है ना, इसीलिए, बाकी सही है। तो फाइनली अपनी ट्रेन अभी हमारे सेकेंड हॉल कृष्णापुरम में आ चुकी है। बाहर पूरा डार्क होके रखा है, कुछ दिख नहीं रहा है। स्टेशन वैसे उस साइड में। और वैसे ट्रेन की मैं बात करूँ तो यहाँ ट्रेन अपने अभी यहाँ बज रहा है 9:04। और वैसे अपने ट्रेन का आने का टाइम था 8:45 में, तो 15 और 16 मिनट लेट आई है। खैर कोई नहीं, अपने डेस्टिनेशन हम लोग टाइम से पहुँच जाएंगे। और वैसे हमारा जो डेस्टिनेशन है यहाँ से बस 5 किलोमीटर है, वो भी तुरंत ही आ जाएगा। वैसे अपनी ट्रेन कृष्णाराजपुरम से निकल चुकी है, यहाँ पे भी बस 2 मिनट का हॉल्ट था। अब मिलते हैं अपने डेस्टिनेशन पहुँच के, वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो गाइस फाइनली हम लोग अपने डेस्टिनेशन पहुँच चुके हैं, बेंगलुरु रेलवे स्टेशन। और आज की हमारी जो जर्नी थी इसी के अंदर थी, तो काफ़ी अच्छा रहा। और अपने ट्रेन की बात करूँ तो 10 मिनट्स हम लोग पहले पहुँचे, काफ़ी अच्छा रहा, बस खाने को छोड़कर। तो साफ़ सफाई की बात करूँ तो बहुत ज़्यादा ही साफ़ सफाई है, देख सकते हो। गुड मॉर्निंग एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और कल रात में जो ट्रेन से हम लोग आए थे ना, तो आने के बाद रूम में हम लोग होटल में हम लोग चेक इन किए, उसके बाद हम लोग सो गए थे, बहुत ज़्यादा ही थक गए थे। और हम लोग जो होटल में आए ना, तो वो कोई होटल ब्लूम बोल के होटल है, तो वो आप लोग डिटेल में मोहित के ब्लॉग में देख लीजिएगा, मैं रूम वगैरह टूर नहीं देने वाली। और बात करूँ जर्नी का, तो जर्नी अच्छा रहा, बस खाने को अगर साइड करेंगे तो ऐसे स्टाफ कंफर्टेबल, बाकी सब कुछ अच्छा था। और अभी सुबह सुबह रेडी हो गए अपने दूसरे डेस्टिनेशन के लिए, मतलब घर जा रहे हैं हम लोग। तो घर किससे जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, वो लोग को नेक्स्ट ब्लॉग में पता चलेगा। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। काफ़ी मंथ्स के बाद मैंने ये लॉन्ग फॉर्मेट में वीडियो शूट करा है, तो आई होप कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट किसी ब्लॉग में कुछ न्यू कंटेंट के साथ, तब तक के लिए बाय।